तो आप जब भी अपने फार्म में चिक्स छोड़ेंगे, चिक्स छोड़ने से पहले 3 काम जरूर कर लीजिएगा। ये 3 काम बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है और इससे चिक्स की ग्रोथ बहुत तेजी से होती है। नंबर 1, जिस एरिया में चिक्स को छोड़ना है उस एरिया में प्रॉपर तरीके से भूसा छिड़क कर पेपर जरूर बिछा लीजिएगा। नंबर 2, चिक्स के हिसाब से ड्रिंकर में पानी भरकर पानी भी पहले ही लगा लीजिएगा। ध्यान रहे कि 40 चिक्स पर एक ड्रिंकर जरूर हो। नंबर 3, जितना एरिया में पेपर बिछाए हैं पूरे पेपर पर अच्छे से दाना एक बराबर छिड़क लीजिएगा। ये तीनों काम करने के बाद ही चिक्स को फार्म में छोड़िएगा। इसी तरह के और जानकारी के वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करके मुझे फॉलो कर ले और अगर आपके जानकारी में कोई पोल्ट्री फार्मर भाई है तो उसे वीडियो शेयर भी कर दें।